सदाबहार, बिना किसी टैंट्रम्स के। न जाड़े की फिक्र, न गर्मी से चिढ़, न गमले में लगने का शौक, न निकाल दिए जाने का गुस्सा। बस खिलने से है प्यार, और खिल जाते हैं सदाबहार। और हम इन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं, न जगह देते हैं न प्यार देते हैं। लोग भी होते हैं ऐसे लोग भी होते हैं ऐसे, सदाबहार जैसे।